कैंगल डॉग वर्सेस ऋतिक डॉग के नाल देखते हैं कौन जीतता है। क्यों भाई, लियो के हारने के बाद अब तू आ गया। इस वाले कंपैरिजन में देख ही लेते हैं कौन जीतेगा। चल कंपैरिजन स्टार्ट करते हैं। मेरे फैन जल्दी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मेरे फैंस भी कुछ कम नहीं कैंगल, जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में रॉक लिख दो। अच्छा तो मैं दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट डॉग हूँ और मेरा बाइट फोर्स 734 PSI है। अब तू बता भाई, मेरा बाइट फोर्स 305 PSI है, तो ये पॉइंट जाता है कैंगल डॉग को। अच्छा तो मेरा प्राइस इंडिया में 80 से 1.5 लाख के बीच है। अब तू बता भाई, मेरा प्राइस तो 18 से 85 हजार है, तो ये भी पहुंच जाता है कैंगल डॉग को। आप किसको पसंद करते हो कमेंट करके बताओ।